चलिए बनाते हैं खाने वाली बॉल्स, जिसको टेस्ट करके आपके मुंह में मजेदार छक्के चौके लग जाएंगे। सबसे पहले हाफ केजी आलू को उबाल कर मैश कर लें। फिर 1 टीस्पून सॉल्ट, चिकन पाउडर हाफ टी स्पून, जीरा पाउडर 1 टीस्पून, कॉर्नफ्लोर 1 टेबल स्पून, एक हरी मिर्च बारीक काट कर, सफेद मिर्च 1 टीस्पून, हरा धनिया हस्बे ज़ौक़। इन तमाम चीजों को मिक्स कर लें। अब एक पाव चिकन में हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून लाल मिर्च डालकर अच्छी तरह से बॉईल करके मैश कर लें। अब इसमें हस्बे जायका चाट मसाला और नींबू का रस भी डाल दें ताकि ये खूब चटपटा और चस्के वाला बन जाए। अब इसको थोड़ा सा फ्लैट करके इसमें चीज रखकर बॉल की शेप बना लें। चीज और चिकन की बॉल के ऊपर आलू वाला मिक्सचर लपेट दें। अब एक बाउल में मैदा और कॉर्नफ्लोर मिक्स कर लें। चिकन पोटैटो चीज बॉल्स को इसमें लपेट कर अंडे में डिप करके और ब्रेड में फोल्ड करके हाफ एन आवर के लिए फ्रिज में रख दें। फिर इसको डीप फ्राई कर लें। चिकन पोटैटो चीज बॉल्स तैयार हैं। आलू में हमने कम नमक मिर्च रखे थे और चिकन को हमने खूब चटपटा चस्के वाला बनाया था। इन दोनों के मिलाप से बहुत जबरदस्त टेस्ट आता है और साथ साथ चीज की वजह से जायका लाजवाब हो जाता है। तो इसको ट्राई करके जरूर देखिएगा।